नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि छोटे बच्चे हिचकी क्यों लेते हैं। क्या हिचकी लेना उनके लिए सही है, और अगर लेते हैं तो उसका कारण क्या है, और अगर ज़्यादा ही ले रहे हैं तो उसको हम ठीक कैसे कर सकते हैं, और क्या ऐसी गलती है जो आपको बच्चे की हिचकी लेने के टाइम पे बिल्कुल भी नहीं करना है। तो ये सारे पॉइंट्स हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि हिचकी लेना बच्चे के लिए बहुत ही नॉर्मल है। आप यकीन नहीं मानेंगे, जब आपके पेट में बच्चा होता है तब से ही वो हिचकी लेना स्टार्ट कर देता है। ठीक है ना। तो आप समझ सकते हैं कि कितना नॉर्मल है। जो हमारे बूढ़े बुजुर्ग हैं वो तो ये तक कहते हैं कि बच्चा अगर हिचकी लेता है तो उसकी जो आंतें होती हैं वो बढ़ती हैं। मुझे नहीं पता ये कितनी सच है कितना झूठ है, लेकिन उनका भी कहना ये होता है कि हिचकी लेना सही है। चलिए अब जान लेते हैं कि हिचकी किन किन कारणों से आती है। तो देखिए, सबसे पहला कारण होता है कि आपके बच्चा जो है दूध पीते पीते, फीडिंग करते करते उसके पेट में जो है हवा चली गई, जिसकी वजह से बच्चे को हिचकी आ सकती है। इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर बच्चा हिचकी ले रहा है तो। नेक्स्ट है कि आपके बच्चे का पेट ज़्यादा भर गया है तो भी बच्चे को हिचकी ईजिली आ जाती है। अगला पॉइंट है कि आपका बच्चा जो है उसको सांस लेने में कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो रही है, जिसकी वजह से बच्चे को हिचकी आ रही है। या आपके बच्चे का खाना सही से डाइजेस्ट नहीं हुआ है, जिसकी वजह से बच्चे को हिचकी आ रही है। ये कुछ पॉइंट है जिसकी वजह से बच्चे को हिचकी आती है। तो चलिए अब जान लेते हैं कि हमें क्या करना चाहिए जब बच्चे को हिचकी आती है तब। तो देखिए, जब बच्चे को हिचकी आ रही हो तो सबसे बेस्ट है कि आप बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग करा दीजिए। आप अपने बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग जब करा रही हो तो एक बात का ध्यान रखिएगा कि बच्चे की पोजीशन जो है, उसका सर जो है ऊपर की तरफ हो और जिसका जो शरीर है वो नीचे की तरफ, ढलान की तरफ हो। तो इस पोजीशन में आपको बच्चे को जो है मिल्क पिलाना है, ब्रेस्ट फीडिंग करानी है। सेकेंड ऑप्शन है कि आप बच्चे को थोड़ी डकार दिला दीजिए, अपने कंधे से ले लीजिए, उसके बैक को रब कीजिए, या फिर बच्चे के बैक को थोड़ा सा थपथपाइए जिससे कि बच्चा डकार ले सके। अगर बच्चा ज़्यादा ही छोटा है तो आप बच्चे को अपने पैरों पर लेटा लीजिए, पेट के बल, और फिर बच्चे के बैक को हल्की से रब कीजिए जिससे कि बच्चा डकार ले सके। तो बच्चे की हिचकी जो है ऐसे भी शांत हो सकती है। अगला है कि अगर आपका बच्चा जैसे 3 महीने से बड़ा है तो आप बच्चे को पेट के बल लिटा दीजिए, जिसकी वजह से बच्चा इधर उधर देखेगा तो उसका ध्यान भटकेगा और बच्चे की हिचकियों में आराम मिलेगा। या अगर आपका बच्चा छोटा है, टमी टाइम नहीं ले पाता है, तो आप बच्चे के साथ में बातें कीजिए, बच्चे का ध्यान भटकाने की कोशिश कीजिए जिससे कि बच्चे की हिचकी में उसको आराम मिले। नेक्स्ट पॉइंट है कि आप बच्चे की थोड़ी पोजीशन को जो है बदल दीजिए। अगर बच्चा लेटा हुआ है तो आप उसको अपनी थोड़ा गोदी में ले लीजिए, या बच्चे को राइट कर दीजिए या बच्चे को लेफ्ट कर दीजिए। ठीक है ना। इस तरीके से आप बच्चे की थोड़ी पोजीशन चेंज कीजिए जिससे कि बच्चे की जो हिचकी है उसमें बच्चे को आराम मिलेगा। ये कुछ पॉइंट है जिनके थ्रू आप बच्चों की हिचकी में जल्द से जल्द आराम दिला सकते हैं। ठीक है ना। एक बात मैं आपको बता दूं कि अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके बच्चे को बहुत ही ज़्यादा हिचकियाँ आ रही हैं और वो कंट्रोल नहीं हो रहा है, 10-15 मिनट हो चुके हैं, तो इस केस में आप अपने डॉक्टर से तुरंत ही संपर्क कीजिए कि बच्चों को इतनी हिचकियाँ क्यों आ रही हैं। लेकिन वैसे मैं कहूँ तो हिचकियाँ बिल्कुल नॉर्मल होती हैं, ज़्यादा परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन अगर आपको लगता है कि नहीं, बच्चे को ज़्यादा ही हिचकी आ रही है, बच्चे को बहुत प्रॉब्लम हो रही है, तो आप ज़रूर बच्चे को डॉक्टर के पास लेके जाइएगा। मैं आपको ऐसे कुछ पॉइंट बताऊंगी जो आपको बच्चे की हिचकी के दौरान बिल्कुल भी नहीं करने हैं। वो क्या क्या है कि आपको बच्चे का कभी भी मुंह बंद नहीं करना है, कि आप बच्चे का मुंह बंद कर लें कि बच्चे की हिचकी बंद हो जाएगी। तो ये गलती आपको कभी भी नहीं करनी है, किसी भी केस में नहीं करनी है कि बच्चा रो भी रहा है तो भी आप बच्चे का मुंह बंद करें। तो ये गलती कभी ना करें। नेक्स्ट है कि बच्चे को जब हिचकी आ रही है तो बच्चे को ज़्यादा हंसाने की कोशिश ना करें, या बच्चे को ज़्यादा गुदगुदी ना करें कि बच्चा हंसे ही जा रहा है, हंसे ही जा रहा है, उसको हंसाए जा रहे हैं कि बच्चे का ध्यान भटक रहा है और बच्चा हंसेगा तो उसकी हिचकी ठीक हो जाएगी। तो ऐसी भी गलती नहीं करनी है। बच्चे को ऐसे, एक तो हिचकी आ रही है, ऊपर से आप उसको सांस भी लेने में प्रॉब्लम हो जाएगी। जब बच्चा इतना हंसेगा तो सांस कैसे लेगा। तो ये गलती आपको बिल्कुल नहीं करनी है। बच्चे को ज़्यादा नहीं हंसाना है, थोड़ा रुक रुक के हंसाइए अगर आप उसको हंसाना चाहते हैं तो, लेकिन कंटिन्यूसली बिल्कुल हंसाते ही नहीं रहना है। तो ये गलती भी बिल्कुल भी आपको नहीं करनी है। तो ये कुछ पॉइंट हैं जो आप बिल्कुल भी मत कीजिएगा। मैंने बहुत से पेरेंट्स को देखा है, बच्चे को बहुत हंसाते चले जाते हैं, हंसाते चले जाते हैं। तो ऐसा भी नहीं करना, थोड़े बच्चों को भी रिलैक्स देना होता है। ये सारी गलतियाँ बिल्कुल भी मत कीजिएगा। तो आई होप ये छोटा सा वीडियो यूजफुल हो। अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो प्लीज़ कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए सभी मम्मी लोग के साथ में, जिससे उनकी भी हेल्प हो सके। और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, और हाँ, ऑल के नोटिफिकेशन बेल आइकन पे जरूर क्लिक कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।